कोई भी श्लोक या मंत्र के आरंभ में ओम का प्रयोग किया जाता है। अब ओम शब्द 3 अक्षर से बना है, अ, उ और म। अब इसके सिंबल को देखें तो आधे अ, उ की मात्रा और चंद्र बिंदी से बनाया गया है। अब बात करते हैं उसके उच्चारण और उससे होने वाले फायदों के बारे में। तो अगर हमारे पास जीभ नहीं है तो 3 ही शब्द बोल पाएंगे, अ, उम या तो म। अब अगर ओम का उच्चारण करना चाहते हैं तो अपने मुंह को पूरा खोले और जो बेसिक वॉइस है उसे निकलने दे और उसे कंटिन्यू रख के मुंह को सिर्फ बंद करते जाए, एक ही आवाज निकलेगी, ओम। अब इसी प्रोसेस के दौरान साउंड के साथ साथ आप वाइब्रेशंस पर फोकस करेंगे तो अ के दौरान नाभि के आसपास, उ के दौरान छाती के आसपास और म के दौरान मस्तिष्क में वाइब्रेशंस होंगे। इससे हमारे पूरे बॉडी का शुद्धिकरण होता है। अगर आपने नोटिस किया हो तो साउथ में माइंड ज्यादा पावरफुल होते हैं। शायद इसका कारण है वो राम को रामम, कृष्ण को कृष्णम ऐसे एंडिंग में म का उपयोग करते हैं। सनातन के सिवा ओम की कॉपी इस्लाम में आमीन और क्रिश्चियन में एमेन देखने को मिलते हैं। मेरी प्रस्तुति कैसी लगी कमेंट करके बताएं और ऐसे ही साइंस और स्पिरिचुअल से जुड़े तथ्य जानने के लिए सब्सक्राइब और फॉलो करें। धन्यवाद।